आज तो मैं खेकड़ा पकड़ के रहूँगी, देखती हूँ कहाँ जाता है। आज मुझे बहुत भूख लग रही है सच में। वाह, चलो जल्दी से खेकड़ा बना लेती हूँ। इसको तवे पे रखती हूँ, उसमें थोड़ा मिर्च मसाला डाल के हरा प्याज डाल देती हूँ, तेल लगा के। वाह, मज़ा आ रहा है, बहुत टेस्टी दिख रहा है। तो मेरे हाथों की कलाकारी पसंद है तो अपने प्यारे हाथों से इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मेरी वीडियो को कोई लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करता।